हर मोहल्ले की एक पहचान होती है। कहीं किसी बुजुर्ग की हंसी, कहीं बच्चों का खेल, कहीं नुक्कड़ पर चाय वाले अंकल, और कभी कभी एक ऐसा किरदार भी जिसे मोहल्ले वाले चोर कहते हैं। आज सुनो जिंदगी में मैं आपको सुनाऊंगा मोहल्ले का चोर की कहानी। ये कहानी है एक पुराने मोहल्ले की, जहां हर रात कोई ना कोई चीज गायब हो जाती थी। कभी किसी का साइकिल का टायर, कभी छत पर सूखते कपड़े, कभी दूध वाले की बोतलें। लोग कहते थे, अरे ये सब काम मोहल्ले के चोर का है। बच्चे डरते थे, औरतें गालियां देती थी और मर्द रोज चौपाल पर बहस। लेकिन किसी ने उस चोर को कभी भी चोरी करते हुए नहीं देखा, ना वो कभी पकड़ में आया। बस नाम पड़ गया मोहल्ले का चोर। एक रात मोहल्ले के रमेश अंकल ने दरवाजा खोला तो देखा एक दुबला पतला लड़का झोला लेकर भाग रहा है। पकड़ने की कोशिश की, लेकिन वो फुर्तीला इतना कि हाथ नहीं आया। लोगों ने और गुस्से से कहना शुरू कर दिया, ये लड़का तो पूरा मोहल्ला उजाड़ देगा। पर किसी ने कभी सोचा नहीं कि वो लड़का चुराता क्यों है। एक दिन मोहल्ले का एक बच्चा बीमार पड़ा। उसकी माँ अस्पताल गई और वहां उसने उस लड़के को देखा। वो लड़का उसी मोहल्ले का चोर था, पर हाथ में क्या था उसके? दवाइयाँ और खाने का एक पैकेट। पता चला कि वो लड़का अनाथ था, ना घर ना परिवार, बस मोहल्ले की गलियों में पला बढ़ा। वो चोरी नहीं करता था शौक से, बल्कि मोहल्ले के बच्चों को खिलाने, उनकी मदद करने के लिए सब ले जाता था। कभी दूध, कभी रोटी, कभी कपड़े। जो अपने पास से कोई देता नहीं था वो चुपके से उठा लेता था। जब सच सामने आया तो मोहल्ला चौंक गया। जिसे सब चोर कहते थे, असल में वही सबसे बड़ा रक्षक निकला। वो लड़का कहता था, मैं तो बस यही चाहता हूं कि किसी का बच्चा भूखा ना सोए। अगर मेरे पास होता तो मैं कभी चोरी नहीं करता। और उस दिन मोहल्ले ने पहली बार चोर को गाली नहीं दी, बल्कि उसे गले लगा लिया। मेरी नज़र से मोहल्ले का चोर सिर्फ एक चोर नहीं था, वो हमारी संवेदनहीनता का आईना था। कभी कभी जिन लोगों को हम गलत समझते हैं, उनकी मजबूरियां हमारी समझ से कहीं बड़ी होती हैं। तो अगली बार जब किसी को जज करें तो याद रखिए, हर चोर के पीछे एक भूखा पेट हो सकता है, और हर चीज़ के पीछे एक अधूरी कहानी। ये कहानी बस यहीं तक। आप सुन रहे थे सुनो जिंदगी। मुझे दीजिए इजाज़त। मिलेंगे फिर कभी किसी दूसरी नई कहानी के साथ। तब तक ले सुनते रहिए सुनो जिंदगी।